मैं डॉक्टर रघु शर्मा आपके समक्ष कुछ तथ्य। मौसम बदल रहा है, ठंडी हवाएं चल रही हैं, बहुत अच्छा लगता है, बड़ा प्लेजेंट है। हवा में जाते हैं, ठंडी ठंडी हवा लगती है तो बहुत अच्छा लगता है। मॉर्निंग वॉक करते हैं और हम कपड़े भी निकालने का समय हो गया है, गर्म कपड़े निकाल रहे हैं। लेकिन कुछ अचानक कुछ ऐसी चीज़ें हो रही जो हमारे स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है। ओपीडी में अचानक एक बाढ़ आ गई है। हर एक व्यक्ति को जुकाम, खांसी, छींके, नाक बहना, नाक का रुकना, नाक में खुजली, आंखों में खुजली। ये क्या हो गया? खांसी। डॉक्टर साहब, मेरी बेटी को इतनी खांसी चल रही, खांसी करते करते उल्टी कर देती है और सूखी खांसी है। विशेष तौर पे पेशेंट ये कहता है कि सूखी खांसी है। देयर इज अ डिफरेंस। एक तो बलगम वाली खांसी, एक सूखी खांसी है। बदन टूट रहा है, सर दर्द हो रहा है, सर से पढ़ा नहीं जा रहा, बच्चे के एग्जाम नजदीक आ रहे हैं लेकिन सर में बहुत दर्द है। दोस्तों, दो बातें हो रही है। एक तो बात यह है, जैसी ठंड हो रही है, मौसम बदल रहा है, मौसम के साथ इन्फ्लुएंजा जोर पकड़ रहा है। वातावरण में, हवा में हमारे नाना प्रकार के वायरसेस एक्टिव हो गए। विशेष तौर पे जैसे हम कहना चाहेंगे, एडिनो वायरस है, काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। राइनो वायरसेस है, बहुत तेज़ी से अपना प्रकोप दिखा रहा है। कोरोना से तो हम परेशान थे, मास्क लगा के थे, मास्क हटाया और अचानक सबों की नाक बहने लग गई, छींकें आने लगी, गले में खराश, गले में दर्द, बोला नहीं जा रहा, खांसी, सूखी खांसी। दोस्तों, ये एक प्रकार की एलर्जी हो रही है और जैसे ही हम अपने कपड़े निकालते हैं, वूलन्स निकालते हैं, तो उसमें डस्ट माइट इकट्ठी रहती हैं। उसको हम जैसे ही स्वेटर को पहनते हैं, अचानक छींकी चलने लगती है, खांसी होने लगती है। ये एक प्रकार की डस्ट माइट एलर्जी है। पूरा विश्व आज की तारीख में डस्ट माइट से परेशान है। कहते हैं कि एलर्जी, अस्थमा, हर 10वां व्यक्ति एलर्जी से ग्रसित है, अस्थमा से ग्रसित है। लेकिन इस समय करीब 30 to 40% यंग पेशेंट्स, यंग जनरेशन को अचानक तेजी से एलर्जी हो रही है। वातावरण से एलर्जी, पॉल्यूशन तो ऑलरेडी था, लेकिन वातावरण में जैसे ह्यूमिडिटी हुई, ठंडी हवा हुई, तो नाना प्रकार के वायरल लोड अचानक तेजी से बढ़ गया। होता क्या है इसमें? आपको छींके, नाक बहना, गले में दर्द, खांसी और विशेष तौर पे जैसे मैंने आपसे भी डिस्कस किया, सूखी खांसी और खांसते होता है। और विशेष तौर पे लेट इवनिंग, लेट नाइट, अर्ली मॉर्निंग में होती है। ये खांसी विशेष तौर पे लेट नाइट, अर्ली मॉर्निंग में होती है। और पेशेंट कहता है सर पिछले साल भी हुआ था, और पिछले 4-5 साल से मौसम जब बदलता है, ठंडी आती है, अक्टूबर नवंबर में मेरे को एक खांसी शुरू हो जाती है। दोस्तों, दो चीज़ें होती हैं। अगर आपको सीजनल कॉफ है, हर साल अगर हो रहा है, तो आपको इसके लिए वैक्सीन आता है। वैक्सीन आप लगा लेंगे तो आपको इतनी बीमारी नहीं होगी, बार बार आपको खांसी नहीं होगी। साल में एक वैक्सीन लगता है इन्फ्लुएंजा का। नंबर 1 इन्फ्लूवेक वैक्सीन। नंबर 2, अब इस पे पिक्चर क्या होती है? हमारे नेजल टर्मिनेट्स बढ़ जाते हैं, म्यूकोसल स्वेलिंग हो जाती है और फेफड़ों में, श्वास नलिकाओं में एक सूजन आ जाती है। और सूजन के साथ साथ उसमें श्लेष्म पैदा होता है, जो आपने देखा ना, बलगम की एक आवाज़, लेकिन वो निकलता नहीं, बलगम की एक आवाज़। और श्वास नलिकाओं के सिकुड़ने से बार बार खांसी आने लगती है। देयर इज अ रिपीटेड ड्राई कॉफ। सो ये एक प्रकार की एलर्जी है जिसको हम एलर्जी अस्थमा का एक पिक्चर कहते हैं। दिस इज बेसिकली आईजी मीडिएटेड, टाइप 1 आईजी मीडिएटेड एलर्जी होती है। इसके लिए हम क्या करते हैं? एलर्जी टेस्ट करते हैं और एलर्जी टेस्ट के साथ हम ये मालूम चलता है कि हमें किससे एलर्जी। अगर आपको कॉफ काफ़ी लंबे समय से रेस्पॉन्ड नहीं कर रहा तो आपको एलर्जी टेस्ट करवाना चाहिए, और अगर नहीं करा तो आपको निश्चित तौर पे अपने शरीर में, अपने जीवन शैली में बदलाव कर लेना चाहिए। बदलाव जैसे क्या है? मॉर्निंग में मैं उठता हूँ बट थोड़ा सा मैं लेट उठूँ,
पैरों में ज़रार, सर पे कैप, गले में मफलर, ये मेरी पोशाक होनी चाहिए। मॉर्निंग वॉक में जो सुबह 5:30-6 बजे करता था, मैं उसको आधा 1 घंटा थोड़ा सा लेट कर लेता था। और जो सर्दी का ये प्रोटेक्शन हमें मेंटेन करना चाहिए। अचानक तेज़ी से आए, आपने सीधे पानी पी लिया, ठंडा पानी पी लिया, नहीं करना चाहिए। फ्रिज का उपयोग बिल्कुल नहीं करें आप। और भोजन में आपको थोड़ा गर्म पदार्थ लीजिएगा। गर्म दूध है, दूध के साथ हल्दी है, दूध के मसाले का दूध है, गर्म चाय है, उसमें आप अदरक ले सकते हैं, हल्की काली मिर्च भी डाल सकते हैं। तो ये आपको पेय पदार्थ रहना चाहिए। रात को थोड़ा सा समय से पहले सोएं। जो लेट इवनिंग वॉक करते थे उसको थोड़ा सा बिफोर इवनिंग वॉक कर लीजिएगा। तो मेरा कहने का मतलब मकसद ये है कि एक सही चिकित्सक से सलाह मशविरा लेना अति आवश्यक है। एक सही सलाह आपको मिलेगी तो उससे आपको एक तो खांसी बार बार नहीं होगी, सिम्टम कंट्रोल हो जाएगा और निश्चित तौर पे आपको बहुत जल्दी रिजल्ट्स मिलेंगे। पहली चीज़। दूसरी चीज़, आपको रहन सहन में अपनी शैली में बदलाव करना चाहिए। स्पेशली स्कूल गोइंग बच्चों के लिए मेरा मैसेज है कि दोपहर में नहलाइए। माताओं को कहता हूँ मैं, आप उनको दोपहर में नहलाएं। अर्ली मॉर्निंग में नहलाने का कंसेप्ट बदल दीजिएगा। स्कूल से जब बच्चा है तब दोपहर में गर्म पानी से नहला दीजिएगा। अर्ली मॉर्निंग में उसको बिना नहलाए भेज सकते हैं, खाली हाथ मुंह धोया, जिसको हम एक शॉर्ट टर्म में ड्राई क्लीनिंग भी कहते हैं, उसका भेज सकते हैं। तो खान पीन का बदलाव, रहन सहन का बदलाव, अपनी जीवन शैली में बदलाव से आप काफ़ी कुछ हद तक बच सकते हैं। और साथ ही सही चिकित्सक की सलाह मशवरा करिएगा। सही चिकित्सक आपको सही दवा देगा। और अगर आपको हिस्ट्री ऑफ एलर्जी है तो एलर्जी टेस्ट करके उसकी एलर्जी कम करने के लिए, एलर्जी डिसेंसिटाइज करने के लिए और हाइपोसेंसिटाइज करने के लिए, या उसके लिए एक स्पेसिफिक इम्यूनोथेरेपी देने से निश्चित तौर पे 2023-2024 में आपको ये परेशानी नहीं होगी। साथ में एक वैक्सीन लगवा लीजिएगा। कहने का मतलब यह है, एक सही चिकित्सक की सलाह मशवरे से आपको आज की तारीख में तो बहुत जल्दी निश्चित तौर पे आराम देगी और आने वाले सालों में निश्चय तौर पे आप जुकाम, खांसी, बार बार रिपीटेड आपको जो एलर्जिक राइनाइटिस है, एलर्जिक एस्मा है, आईटी मीडिएटेड डिसऑर्डर्स हैं, उनसे आपको बहुत बहुत बदलाव मिलेगा। साथियों, आइए हम एक सही जीवन शैली सीखें। जीवन में क्या खाना है, कैसे रहना, बहुत अति आवश्यक। और आने वाले नववर्ष के लिए 2023 के लिए मेरी बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं। धन्यवाद।